दोस्तों कस्टमर भी क्या क्या जुगाड़ करते हैं फ्रिज में, देखने के बाद हंसी आ जाती है। अब कहानी को शुरू करते हैं। कस्टमर ने 2 महीने पहले फ्रिज लिया था और फ्रीजर के अंदर बहुत मोटी मोटी बर्फ़ जमा हुआ था। इन्होंने फुल पे चला रखा था। अब क्या है कि बर्फ़ निकालते समय इस पर पेचकस लग गया और पेचकस लगते ही इन्होंने क्या करा, आटा गूंद के आटा इस पर चिपका दिया। सोचा कि ये क्या है कि जो गैस निकल चुकी है तो क्या पता ये रुक जाए, और इन्होंने दोबारा चलाया लेकिन ये कूलिंग नहीं करा। अब मैं बता दूं कि भाई ये कूलिंग नहीं करेगा, इसके अंदर से जो गैस है वो निकल चुकी है। आप इसमें कुछ भी कर ले ये नहीं रुकेगा। अब आपको क्या करना पड़ेगा, या फ्रीजर चेंज करवाना पड़ेगा, या फिर अगर माइनर लीकेज होता है तो टाका वगैरह लग सकता है, जो एल्युमिनियम का टाका लगाता है, अन्यथा ये फ्रीजर चेंज होगा। कम से कम 2-2.5 हज़ार का आपका खर्चा आ चुका है। अब कोशिश ना करें, फ्रीजर को बंद कर दे और टेक्नीशियन को दिखाएं अच्छे खासे। सो गाइस, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब फॉलो करके प्लीज़ सपोर्ट करो।